Okay guys, so right now I'm at Siliguri near the Sri Parameshwari store. It's in near the Pani Teki More. तो यहाँ से अपना टॉप बॉक्स खरीद लिया मैं ASG का 32 liters and it costed me 3,800 rupees. As you can see it's written up here 3,800. वही लगा मेरे को 4.5 kgs का है आपका ग्रॉस वेट और नेट वेट आता है आपका 3.3 kgs एंड कैपेसिटी इज़ 32 liters. तो यहाँ पे फिटिंग नहीं होता है तो सामने एक गराज मिलेगा आफ्टर द KTM शोरूम. KTM शोरूम क्रॉस करने के बाद एक लेफ्ट साइड में एक गराज मिलेगा तो वहाँ पे जाएंगे, फिट करेंगे ASG का 32 liters टॉप बॉक्स. एंड यस ऑल्सो आई एम प्लानिंग टू फिक्स दिस वन, ये वाला जो नकल गार्ड आता है. ये 32 liters वाला है ना. 32. और ये बड़ा वाला कौन सा है? 45. ये हेलमेट आ गया ना. हाँ आराम से, ये हेलमेट से बड़ा वाला भी आ जाएगा. ये तो नॉर्मल साइज है क्योंकि आपका ये ब्लूटूथ लगवाना है. इसको अंदर से कैमरा आपने उल्टा लगाया हुआ है. इसको आप नहीं वो ऐसे लगा के देखें. ये कैमरा के साथ भी आ गया आपका. कैमरा के साथ, कैमरा ब्लूटूथ के साथ, तो कोई इशू नहीं है. नीचे एक्चुअली अटक रहा है क्योंकि कैमरा है ना. कैमरा इसीलिए ठीक है. इसके साथ ये वाला आता है ना सर. हाँ, क्लैम्प्स आते हैं. क्लैम्प्स आ गया. बेस प्लेट तो इसमें लगा हुआ ही रहेगा. बेस प्लेट लगा है क्या? हाँ लगा है. इसको लॉक करना ऐसे ही है ना. ये बंद किया, लॉक कर दिया बस. ये रहा बेस प्लेट. ओके, ये प्री इंस्टॉल आता है. ठीक है. ऑलराइट, तो चलो चलते हैं वहाँ पे, जाते फिट करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं. टिल देन स्टे ट्यून्ड. ट्रैफिक इन सिलीगुड़ी इज गेटिंग वर्स डे बाय डे. अभी दोपहर का टाइम है, इट्स 3:28 एंड देखो कितना भयंकर जैम लगा हुआ है. सो आई हैव हर्ड अबाउट दिस कंपनी अ लॉट ऑफ टाइम्स एंड आई हैव सीन लॉट ऑफ रिव्यूज़ ऑन यूट्यूब कि इसके बारे में बोल रहा था. एंड दिस सर्व्स वेल. एक हेलमेट आ जाता है नॉर्मल साइज़ का. आई एम अ बिट कंफ्यूज्ड अबाउट द हेलमेट थिंगी. मैं बहुत सारा वीडियोस में देखा था कि वो नॉर्मल स्टीलबर्ड और स्टड्स का जो हेलमेट आता है वो सब अंदर अट जाता है, लेकिन ये वाला नहीं. मेरा वाला जो है एम्प्टी वाला, जैसे कि वीडियो में देखे कि थोड़ा 1 इंच या 2 इंच का गैप भर रहा था. इट्स जस्ट बिकॉज कि मेरा गोप्रो, आई थिंक इट्स बिकॉज ऑफ द गोप्रो एंड द इंटरकॉम. अगर वो नहीं रहता तो लग जाता, लेकिन मेरे को कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं इसमें जनरली लगेज ही लूँगा. ठीक है, लगेज के लिए मैं तो टूरिंग पर्पज़ के लिए मैं ले रहा हूँ. सो मेरे को हेलमेट रखने का कोई ज़रूरत नहीं है. तो इन दैट केस माई पर्पस इज़ फुलफिल्ड एज ऑफ नाउ. वाई आई डिड नॉट टेक द 40 liters वन, बिकॉज 40 liters इज़ गना गेट अ बिट बिगर अकॉर्डिंग टू माई बाइक. अगर मेरा वाला थोड़ा बड़ा बाइक होता, काइंडली लाइकली द एडवेंचर बाइक्स, देन आई वुड ऑफ फॉर द 40 liters. बट आई थिंक दिस वन इज़ इनफ फॉर दिस काइंड ऑफ बाइक्स. उसमें क्या होता है कि मतलब थोड़ा वेट बढ़ जाता है एंड इट लुक्स बिट बल्की. मेरे को उतना बड़ा नहीं चाहिए था, इससे मेरा पर्पस सॉल्व हो जाएगा, बस वही है. सो एनीवेज आगे जाते हैं एंड इसको फिट करते हैं. ओके, सो आई एम एट द KTM शोरूम, KTM बजाज. राइट में सीयर डिकल्स एंड आई थिंक द शॉप इज समवेयर हियर ओनली. लेट मी सी. ओके, ओके. सो पहले ये वाला लगा रहा हूँ. जैसे कि आप देख सकते हो दोनों साइड में टूट गया था. सो ये वाला पहले फिक्स करवा देता हूँ. एंड आई एम एट दिस शॉप, द बाइक शॉप. ये KTM के थोड़ा बाजू में ही है. ठीक है. এই মালটা খুলতে হবে. হ্যাঁ, এটা ভিতরে এখানে লাগানো আছে অলরেডি. এটা আগের ছিল, বুঝছো তো, এটা ভেঙে গেছে. এটা সেম মাল তো তোমার? এটা না, এটা অন্য. এটা ফুল, এটা প্লাস্টিক, ওটা খুলে বের করো. এটা हेलो, ये वाला मेरा शैड वाला था तो ये टूट गया था यहाँ पे. सो इसको अभी चेंज करके ASG के साथ आता है वही लगा देंगे. इससे नहीं फिटिंग होगा.
बेस प्लेट खोलने के लिए ये सिर्फ पुश करना पड़ता है, खुल जाता है। तो अभी इसको এই মালটা না এটা লক আছে, ঘাট আছে, ঠিক আছে? হ্যাঁ, এটাতে বসবে এটা। আচ্ছা আচ্ছা, ও এটা লাগানোর সময় দেখা যাবে। ঠিক আছে, তার নাটটা খুলতে হবে, নাহলে বাড়া যাবে না। এই মালটা না এটা, ये यहाँ पे लगता है। ठीक है, ये खोलना पड़ेगा, उसके बाद आप नॉर्मल ये पुश कर लो, ठीक है, ये खुल जाएगा। तो लास्ट टाइम क्या हुआ था कि यहाँ पे थोड़ा बेंड हो गया था, इसीलिए मैं यहाँ पे झलाई करके एक नया रॉड लगा दिया ताकि ये पूरा रिजिड रहे और बेंड ना हो आगे। सो यहाँ पे एक झलाई हुआ, वहाँ से ये कनेक्टेड हुआ था। इसको फिटिंग करना एकदम इजी है। ये जो आप देख पा रहे हो, इसको सिर्फ ये सब होल्स में, ये दोनों होल्स में बैठना पड़ेगा। ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे बैठा दिया हो गया। एंड अभी ये वाला जो है, ये वाला यहाँ पे बैठ जाएगा, हो गया। ठीक है, एंड भी एकदम ईजी है। ठीक है, ऐसे सिर्फ चाबी घुमाओ, इसको यहाँ पे उठाओ, ये खुल जाएगा एंड इट्स फिक्स। एंड लास्ट फिनिशिंग टच, ये और रिजिड करने के लिए ये यहाँ पे लग जाएगा। हो गया आपका। ठीक है, अब इसको लॉक करना भी एकदम इजी है। इसको उठाओ, यहाँ पे लगाओ, यहाँ पे करो, लॉक, एकदम फिक्स हो गया। ठीक है, ये शैट का की है, ये एजी वाला, तो इसमें आपका लेज़र कटिंग होता है, तो इसका सिक्योरिटी थोड़ा ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू दिस वन। ये आपका नॉर्मल स्टैंडर्ड की होता है, ये थोड़ा अच्छा है। एंड लग गया मेरा टॉप बॉक्स, एज यू कैन सी इट्स लुकिंग वंडरफुल राइट। तो चलो एक सिनेमैटिक शॉट दिखाता हूँ।